नमस्ते। अगर बैंगन उगा रहे हैं तो ये कैसे पता चलेगा कि बैंगन हार्वेस्ट होने के लिए तैयार है? आइए बताती हूँ। सबसे पहले अगर बैंगन का रंग फीका पड़ जाए तो समझ जाइए देरी हो गई। बीज लगाने से लगभग 16 हफ्ते के बाद बैंगन को चेक करना है। बैंगन को जरा सा दबाने पर ज्यादा दबना नहीं चाहिए और दबाने का निशान भी नहीं पड़ना चाहिए। हार्वेस्टिंग हमेशा तेज कैंची या प्रूनर की मदद से करनी चाहिए और ऐसा जरूरी नहीं है कि एक पौधे पर सभी बैंगन एक ही साइज के हों। छोटे बैंगन भी तैयार हो सकते हैं। याद रखिए, किसी भी काम में एक्सपर्ट बनने का एकमात्र तरीका है हर दिन प्रैक्टिस करना।